Welcome to SK Tech Information. Subscribe now to don't miss all notification for this channel. दोस्तों आज का जो वीडियो है वो यूनिक तो होने वाला है, साथ ही साथ इंटरेस्टिंग भी काफ़ी होने वाला है। आज की वीडियो में मज़ा आना आए तो मुझे कहना, लेकिन आप लोग वीडियो एडिटिंग करते हो, लेकिन कई बार क्या होता है कि साउंड इफेक्ट हमें काफ़ी ज़्यादा लगाने की ज़रूरत पड़ जाती है। हमें मिलती नहीं साउंड इफेक्ट, मिलती भी है तो लगा नहीं पाते हम लोग। तो आज का वीडियो इसी के ऊपर है कि साउंड इफेक्ट कैसे लगाएं हम आप लोग वीडियो में, हाउ टू अप्लाई साउंड इफेक्ट वीडियो। तो आप लोग या तो वीडियो शो का यूज़ करते होंगे और पता नहीं, लेकिन हाँ वीडियो शो से साउंड इफेक्ट लग जाता है, लेकिन उससे भी अच्छी ऐप है हमारे पास। तो चलिए देखेंगे आज कि कौन सी वो ऐप है, और अगर नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना मेरा, हम लोग की हौसला बनाने के लिए लाइक भी कर देना इस वीडियो को, और सभी के साथ शेयर जरूर करना। साउंड इफेक्ट तो सब लोग लगाना चाहते ही हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों ओपन करेंगे ऑडियो लैब को और देखेंगे कि आज किस तरह से हम लोग वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए ओपन करते हैं ऑडियो लैब को। Audio Lab. ओके, ऑडियो लैब ओपन करेंगे Audio Lab. Audio Lab. और हमें कहाँ जाना है वो हम आपको बताते हैं। Play ads. Play trim. Mix audio. 7. L/R. Normal. Speed. Output. Automatic vocal pitch वो correction. सबसे आपको लास्ट में मिलेगा, लेकिन इतनी भी लास्ट में नहीं है वो ऑप्शन। Video. Trim video. Acapella. Instrumental. Trim video. Video SFX. Video SFX. वीडियो एस इफेक्ट, तो वीडियो एस इफेक्ट में जाएंगे, यही वो ऑप्शन। Video gallery. Navigate up button. Video gallery. Sort button. Folder view button. Search button. All video. Image preview. Image preview. Image preview video. Image preview. Image preview. एक वीडियो को उठाएंगे यहाँ से, एक वीडियो को ले लेंगे जिससे हम लोग उसको इफेक्ट लगा सकें। तो क्लिक करते हैं इसके अंदर। Text audio. Preparing. ओके, ये 100 audio lab. Navigate video. Play video view. तो हमें प्ले का बटन मिलता है टॉप मिडल में ये, Play video button. और जहाँ होम बैक की बटन होते हैं वहाँ पर देखिए क्या है, Beep beep. ये बीप है। Applause. सबसे पहले अपलॉज ऑफ, Beep beep. बीप, Oi. बॉइंड, Boo boo. ये Drum. ड्रम भी है। Duck. Evil laugh. Explosion. Fail. Fall. Gun. Heartbeat. Horn. Howl. Illumin. Punch. Run. Sats. Yeah. Action. Ghost breathe. Campfire. Clown horn. Flashback. Forest. Heavy wind. Kung fu shot. Bat scream. Ocean. Rain. Super. Thunder. Custom. सबसे लास्ट में कस्टम का ऑप्शन है, Save button. और उसके बाद सेव का ऑप्शन है। तो Rain. Ocean. सबसे स्टार्ट में चलेंगे। Cam. Yeah. Run. Home. Gun. Fall. Fail. Duck. Drum. Boop. 0402. तो अब हमें इसको अप्लाई कैसे करना है अपने वीडियो में, वो आप देखेंगे। तो सबसे पहले वीडियो प्ले करते हैं। Play video button. Music volume 37. 43. अगर आप हमारे इस चैनल SK Tech Information पर नए आए हैं, यहाँ पर हमने रोक दिया है और यहाँ पर हम लोग ताली वाला लगाते हैं। ये Beep beep. Applause. अपलॉज। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। अब हम लोग यहाँ पर ये वाला लगाते हैं। Beep beep. 040. ओ, अगर आप हमारे इस चैनल SK Tech Information पर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें, और वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Play video. और यहाँ पर जैसे देखा आपने कि लग चुका है इफेक्ट, लेकिन अगर आपको उसको ऑफ नहीं करोगे तो वो चलते जाएगा। आपको दिखाते हैं। वैसे हमने ऑडियो प्ले किया, अब देखो, अब मेरा वीडियो शुरू हो चुका है वहाँ से। आज फाइनली Music volume 50. माईफाई के ऊपर बात करेंगे। माईफाई की एक अपडेट आई है बहुत ही, ये मेरी कल की वीडियो थी माईफाई वाली। तो बेसिकली माईफाई में ऐसा है, अब देखिए क्या करता हूँ। Video.
Awa. Beep beep. चलते हैं माई फायर में। अब ये बंद नहीं होगा जब तक मैं इसको बंद नहीं कर दूं। बंद कर देते हैं। तो इसमें ऐसा है, आपको इफेक्ट जहाँ तक, एक मिनट, Music 50, 43, 37, 31, हाँ। 25. तो आपको इफेक्ट जहाँ तक लगाना है आप इफेक्ट लगा सकते हो। Play video. बंद कर देते हैं। हाँ, और कस्टम से क्या होगा आपको बता देते हैं। Applause. Awa. Beep beep. Boing. Boo boo. वन Play video वन button. में क्लिक करेंगे। Music volume 37. 0250. Beep beep. Boing. तो मैंने पॉज कर दिया इसको। Play video. अब जाके देखते हैं कस्टम में क्या है। कस्टम में क्या कर सकते हैं हम लोग। Beep beep. Fail. काफ़ी सारा साउंड है, आप लगा सकते हो कुछ भी। Falling. Gun. Heart. Horn. Howl. Illumina. Punch. Run. Action. Ghost. Cam. Clown. Horn. Deny. Flash. Forest. Heavy. Kung Fu. Bat. Ocean. Rain. Done. Custom. Save. Nap. Save. Custom. कस्टम पे क्लिक करेंगे। New notification from Audio Lab. Select new custom SFX audio. Max 20-second duration supported. तो इसने का 20 सेकेंड मैक्सिमम ड्यूरेशन होगा जो कि सपोर्ट करेगा ये। Space. चलिए देखते हैं कौन कौन से। Sort button. Pound thumbs underscore fire under. ये तो सॉन्ग भी है यहाँ पर। Uncheck it. Check. Yeah. Pound video underscore. Pound video pound video. Plus 919. Uncheck. 05. 19. Uncheck. 1 underscore. 55.ogg. चलिए ले लेते हैं, 1 done button. डन कर देते हैं। New Album notification. ये देखो, अब ये Album art. Okay button. Okay. Button. ओके कर देते हैं। अब Create a custom clip. New Audio lab. notification. Navigate up button. Video. Play video. Play. सो ये ऑडियो हमारा लग चुका है यहाँ पर। अब इसको Video. Thunderstorm. Rain. Thunder. Save button. Play video. सॉरी, हाँ, तो Custom cut. Save. Custom. अगर आपको इसको वापस रिमूव करना है तो आप इसको होल्ड करके रखेंगे कस्टम बटन को। Long New press it. notification from Audio Lab. Select new custom SFX audio. Max 20-second duration Button. supported. Cancel button. Audio. Thunderstorm. Rain. Save button. Navigate up. Save custom. Long New press it. notification from Audio Lab. Select new custom. Space. Sort button. Pound. Uncheck it. Pound video तो underscore. यहाँ से कस्टम पे ये नहीं होता है, हाँ वहाँ से चेंज कर सकते हो। वहाँ पर आप क्या आके आपने जिस जगह पे इफेक्ट लगाए वहाँ से हटा के इसको लगा सकते हो, दूसरे इफेक्ट को। Back button. Audio. और 03. तो अब इसका हम सेव करके देखते हैं क्या हमारा इफेक्ट लगा है। Apply volume only on effect on switch. ओके, Music volume. म्यूजिक वॉल्यूम 50% select music volume. 50. इसको बढ़ा देते हैं थोड़ा, 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80 रखा हमने। 20. Balance. 20%. बैलेंस 20 है। 80. Music. Apply volume. Video view. Apply volume only. Play video button. Video. Play. Video. Play video button. अगर आप हमारे इस और हाँ, वीडियो व्यू से क्या कर सकते हैं, वीडियो व्यू से वो देख सकते हैं जहाँ से हमने कहाँ कहाँ हमारा इफेक्ट लगाया। तो क्लिक Video view. चैनल SK टेक इंफॉर्मेशन पर नए आए हैं तो हमारे इस ये देखिए, और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। और वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। पूरा सुनिएगा, इसको सेव भी करेंगे अभी। आज फाइनली माईफायर के ऊपर बात करेंगे। माईफायर की एक अपडेट आई है, बहुत ही अच्छी अपडेट। तो बेसिकली माईफायर में ऐसा है, क्या अपडेट वो देखेंगे। चलते हैं माईफायर और आगे। हाँ देखो, वीप वाला स्टार्ट हो चुका है। इसको अब हम लोग सेव करके देखते हैं कि सेव होता है कि नहीं। Save play video. Okay. Save button. सेव का बटन आपको टॉप में नहीं, स्क्रीन के मिडल में मिलेगा, राइट साइड में। Video underscore 2 is video underscore create button.
Video underscore 20250210712071041916 underscore by underscore video. यहाँ पर आप नाम डाल सकते हो अपने वीडियो की, जो नाम डालना चाहो फोल्डर के लिए। Create button. और Create button. क्रिएट, ये क्रिएट का बटन है, क्रिएट करते हैं। ओके, देखते हैं क्रिएट हो रहा है अभी। Generating out audio. Estimated time left. Estimated time calculating. 9%, 12%, 14, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 60, 65, 66, 60, 71, 70, 70, 76, 78, 80%, 81, 83, 85, 87, 88, 90, 92, 94, 96, 97, copying with New notification from Audiolab output created. Click to view output. तो ये जो नंबर पढ़ रहा था, आपने सुना किस तरह से पढ़ा, इसने ऐसा लगा था कि एरो की से हम लोग कीबोर्ड में डाउन अप राइट लेफ्ट करते जा रहे हैं और वो बोल रहे हैं। Home button. तो आप देखते हैं। Page 3 of 3. It's studio. Hot page through video. ओके, वीडियो में क्लिक करेंगे। Videos. 402 video underscore 20250. हाँ, तो ये वीडियो में लिखा है वीडियो। Video. तो इसने अगर आप हमारे लिए लग गया। अगर आप हमारे इस चैनल SK टेक इंफॉर्मेशन पर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सो किस तरह से देखा आपने कि यहाँ पर इफेक्ट लग चुका है, और इफेक्ट लगाना काफ़ी इजी है। और ऑडियो में भी इफेक्ट लगा सकते हो, ऑडियो में भी इफेक्ट लगा सकते हैं। यहाँ पर ऑडियो लैब से ऑडियो वीडियो सभी में इफेक्ट लग जाते हैं। पहले तो आप सभी लोग वीडियो से इफेक्ट लगाते होंगे, लेकिन अब ऑडियो लैब से ही कर सकते हैं। और आपने कई यूट्यूबर को देखा होगा डायलॉग वो लोग New लगाते हैं, notification. सॉरी हाँ, तो कुछ डायलॉग लगाते हैं, तो डायलॉग भी हम लगा सकते हैं यहाँ से। Assistant. तो काफ़ी यूज़फुल है ये वीडियो, सभी के साथ शेयर ज़रूर कीजिए ताकि सब लोग इफेक्ट का यूज़ कर सकें। हम लोग कोई भी इफेक्ट डाउनलोड कीजिए और आराम से लगाइए उसको, और क्या। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।